मैं बचपन च एक गाना सुनता हुंदा सी, मैनू पता नहीं सी किथे जाके मैनू यह गाना याद आना। अज केंद्र सरकार नू पंजाब बाबू सिंह मान दा उह गाना याद करा रहा, किथे भज जाएगी जान छड़ा के, पुट्ठा पंगा लै लिया जट्टिए एवें बोकदे सिंघां नू हथ ला के। यह हुण बोकदे सिंघां नू हथ ला लिया, यह तां हुण इदां निपटारा नहीं होना, इदां नतारा नहीं होना। मैनू हुणे मीडिया वाले पुछ रहे सी कि तुहानू इस मुजारे दा, इस अंदोलन दा सिट्टा की नज़र आ रहा है। मैं क्या, मैनू सिट्टा नज़र आ रहा कि साडा किसान वापस जा रहा, अगे 2000 ढोल वजदा जा रहा, भंगड़े पैंदे जा रहे ने, मोर्चा फतेह करके घरां नू मुड़दे जा रहे हैं। मैनू ये नहीं समझ आई कि इन्हां दे विच कुछ तो सियाने लोग भी बैठे होणगे जिहड़े सरकारां चलाउंदे ने, इन्हां ने इतिहास नहीं पढ़िया लगदा कदे। इन्हां नू यह नहीं पता कि सिकंदर सारी दुनिया फतेह करके जदों पंजाब चों लंघदा जांदा सी, कीड़े मकौड़िया वांग धरती दे राजिया महाराजिया नू लताड़दा जांदा सी, उहनू लगा भी यह सौखा जिहा राह, इत्थों निकल के वापस जाने आ। उहनू अगे एक पंजाब दा इत्थे जट खड़ा मिलिया सी, उहदा नां सी पोरस, जिहड़ा सिकंदर किसे कोलों नहीं सी थम्मिया गिया। पोरस ने 56 इंच का सीना उहदे अगे इदां खड़ा कर दित्ता सी, उहनू कहिंदे आ 56 इंच का सीना, जिहड़ा सिकंदर दे अगे अड़ के खड़ा हो गया सी। ਉਹ ਇਤਿਹਾਸ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਤੇ ਤਾਜ਼ਾ ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦੇ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਸਿਕੰਦਰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਫਤਿਹ ਕਰਕੇ ਮੁੜਦਾ ਸੀ, ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਸੀ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ। ਨਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ, ਨਾ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਕੰਦਰ ਗਿਆ ਸੀ। ਅੱਜ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਵੀ ਉੱਥੇ ਬੱਸ ਹੋ ਗਈ, ਉਹ ਵੀ ਉੱਥੇ ਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ। ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕਾਬਲ ਦੇ ਤਖ਼ਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਹ ਖੰਡਾ ਫੜ ਕੇ ਬੈਠਾ ਸੀ ਹਰੀ ਸਿੰਘ ਨਲੂਆ, ਉਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅਫਗਾਨ ਦਾ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਆਹ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਾਡੇ ਲਾਗੇ। ਉਹ ਇਹ ਬੜੀ ਸਾਦੀ ਕੌਮ ਹੈ, ਇਹ ਬੜੇ ਸਾਦੇ ਬਾਬੇ ਸਾਡੇ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੱਲ ਵੀ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਪਾਈ, ਇੱਕ ਫੋਟੋ ਪਾਈ ਸੀ ਆਪਣੇ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਤੇ, ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਇੱਕੋ ਬਾਹ ਨਾਲ ਬੈਠਾ ਵਿਚਾਰਾ। ਆ ਹੁਣ ਵੀ ਮੇਰਾ ਵੀਰਾ ਵੇਖੋ ਆ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਰਿਹਾ, ਕੁਦਰਤ ਦੀ ਮਾਰ ਹੈ, ਕਰੋਪੀ ਹੈ, ਕੱਲ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਸਰੀਰ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਆ ਇੱਕ ਬਾਹ ਨਾਲ ਹੀ ਬਣਾ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਥੱਲੇ ਕੈਪਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਜਿੱਥੇ ਧਰ ਦਈਏ ਪੈਰ ਉੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਹਿੱਲੀਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਧਰ ਦਈਏ ਪੈਰ ਉੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਹਿੱਲੀਦਾ, ਇੱਕੋ ਹੱਥ ਨਾਲ ਹੀ ਚੁੱਕ ਲਾਂਗੇ ਭਾਰ ਦਿੱਲੀ ਦਾ। ਸਾਦੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਾ ਭਈ ਇਹ ਤਾਂ ਕਛਹਿਰੇ ਪਾ ਕੇ ਧੁੱਪੇ ਨੰਗੇ ਪਿੰਡੇ ਕਈਆਂ ਲੈ ਕੇ ਖਾਲ ਪੁੱਟਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਨੱਕੇ ਮੋੜਦੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ GT ਰੋਡ ਕਿੱਥੇ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਟਰਾਲੀ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹੀਦਾ ਕਿਵੇਂ ਆ ਪਿੱਛੋਂ, ਉਹ ਬਾਬੇ ਉੱਤੇ ਟਰੱਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੜ੍ਹੇ ਜੇ। ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੀ ਨੱਕੇ ਮੋੜਨ ਵਾਲੇ ਜਦੋਂ ਨੱਕਾ ਮੋੜਨ 'ਤੇ ਆ ਜਾਂਦੇ, ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਨੱਕੇ ਵੀ ਮੋੜ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਫਿਰ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਾ ਵੀ ਇਹ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਨੇ, ਵੀ ਇਹ ਸੌਂ ਗਏ ਨੇ। ਉਹ ਸ਼ੇਰ ਵੀ ਜਦੋਂ ਸੌਂਦਾ ਮਸਤੀ ਨਾਲ ਸੌਂਦਾ, ਉਹ ਕੀੜੇ ਮਕੌੜੇ ਆਉਂਦੇ ਲੜਦੇ, ਪੰਛੀ ਪਰਿੰਦੇ ਚਿੜੀਆਂ ਕਾਂ ਆ ਕੇ ਤੇ ਕੰਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਠੁੰਗ ਮਾਰ ਕੇ ਲੰਘ ਜਾਂਦੇ, ਸ਼ੇਰ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਚੱਲ ਮੌਜਾਂ ਕਰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਛੇੜ ਲਓ ਨਾ ਸੁੱਤੇ ਸ਼ੇਰ ਨੂੰ, ਤੇ ਉਦੋਂ ਫਿਰ ਜੰਗਲ ਤਹਿਸ ਨਹਿਸ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਦਿਆਂ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਭਈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਇਹ ਸੁੱਤੇ ਨੇ, ਇਹ ਅਨਪੜ੍ਹ ਲੋਕ ਨੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਨਪੜ੍ਹ ਸਮਝਦੇ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿੱਥੇ ਜਾਗਣਾ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਾਬਾ ਸਾਰੀ ਲੁਕਾਈ ਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸਮਝਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਜਬੇ ਬਾਣ ਲੱਗਿਓ, ਜਬੇ ਬਾਣ ਲੱਗਿਓ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ
बाण चलाओगे, जे बाण आके साडे लगेगा तो फिर इस कौम नू सौना भी भुल जांदा सोई दा किवें आ। आ कलोनियां बन गईयां, पिंड बन गए। मैं तो कल भी हसदा सी कि जिन्ने पक्के डेरे ला ले लोगों ने तो एड्रैस देन लग पैना कि चिट्ठी इत्थे पाई, अगों जांदियां तेरहवीं जिहड़ी ट्राली मेरी है ਇਹ ਤਾਂ ਡਾਕੀਆ ਚਿੱਠੀਆਂ ਵੀ ਦੇਣ ਇੱਥੇ ਆਉਣਗੇ, ਲੰਮਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਾ ਕੇ ਆਏ ਆ। ਸੋ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਵੀ ਕਰਾਂਗਾ ਹੁਣ ਕਿਉਂਕਿ ਹਿੰਦੀ ਮੀਡੀਆ ਵੀ ਕਵਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਨੂੰ। ਇੱਕ ਬਾਤ ਜੋ ਬਾਰ ਬਾਰ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਕੇ हमारे वो चैनल जो सिर्फ एक ग्रुप की इस सरकार की भाषा बोलते हैं, वो एक बार एक बात जोर दे दे के कहते हैं कि ये जो किसान बिल आए हैं ये किसान के हित में है, किसान की फेवर में है, तो किसान को क्या दिक्कत है। मैं उनसे पूछना चाहता हूं, भाई जो चीज आपसे मांगी नहीं, मुझे चाहिए ही नहीं, तो क्यों दे रहे हो जबरदस्ती यार मुझे। अब सर्दी का मौसम है, मैं जैकेट पहन के बैठा हूं, तो इधर लगा के एसी लगा दो भाई, एसी बहुत ठंडी हवा देगा। नहीं चाहिए यार, ले जा अपना एसी उठा के। यार सर्दी से मैं मर रहा हूं, तुम शरबत आजम रूह अफजा बना के ले आओ, रूह अफजा पी लो। नहीं पीना यार तेरा रूह अफजा, क्यों पीऊंगा मैं, नहीं चाहिए मुझे। आप कानून लेके आए, बोले कानून किसान के हित में है, तो लास्ट बात बोलूंगा, अगर किसी को ये बात समझ में आए तो मेरी बात नोट करे। अब इसके बाद बोलने से पहले सोचना कि जितने भी मीडिया एंकर आके बोलते हैं, जितने भी लोग यहां भी आए होंगे, वो कहते हैं कि इसमें दिक्कत क्या है, आपको तो ज्यादा दिया जा रहा है, बड़ी चीज दी जा रही है। तो ऐसा करो, अपनी कार आप मुझे दे दो, आपके पास छोटी मोटी कार या बड़ी से बड़ी कार होगी ना, वो कार आप मुझे दे दो, मैं आपको बुलडोजर दे देता हूं। आप कार दे दो, बुलडोजर ले जाओ, बुलडोजर पे शादियों पे जाना, बुलडोजर लेके फिर आप घूमना फिरना फैमिली के साथ। नहीं चाहिए यार बुलडोजर तुम्हारा, तुम्हारी बड़ी बड़ी चीजें नहीं चाहिए हमें, जो हमारे पास है वही रहने दो। किसान को मत छेड़ो, किसान आपको दिखा दिया किसान ने कि जब चलता है ना तो ये पता ही नहीं है, रास्ते में जो आप जहां जहां भी रोक लगाओगे ना, ये तो रोक के ऊपर से निकल जाएंगे, रोक के नीचे से निकल जाएंगे, रोक भी रुक रुक के देखेगी कहां से निकल गई है। सो भाई इना भुल जाओ कि तुसी टोए पट के इन्हों रोक लोगे, और तुसी 20 फुट का टोया पुट के समझे इन्हों को लंघिया नहीं जाना, तुसी टोया पुट के जो मशीन नहीं मोड़ी साढ़े लोगों ने बुकां नाल ही भरता लो, कहिंदे इन्नी गल सी बस, ये तो हत्थां नाल भर देणगे टोए तुहाडे। सो लास्ट ते बेनती करांगा, 2 घंटे 4 घंटे भी बोल सकदा, पर इस मंच ते बड़े बड़े बुद्धिजीवियां ने बोलना है, बहुता टाइम नहीं लेना। सो मैं तुहानू सिर्फ इन्ना कहांगा कि तुसी किसान नू ये ना समझो भई इत्थे बार्डर ते आके बह गया, ये सबर है किसान दा। 2 महीने तो पंजाब च बैठा सी, तुहानू लगदा सी पंजाब च ही राह रोके हुए, कोई गल नहीं, पंजाब दे टोल प्लाजियां ते बैठा कोई गल नहीं, पंजाब दियां रेलां रोकियां कोई गल नहीं, वो 2 महीने च कोई गल करन आया नहीं, अज 7 दिन इत्थे नहीं आया, नू होए 4 बारी गल दा स्नेहा आ गया भी आके बात कर लो।